उगांडा पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल जो उगांडा का कंपाला में चल रहा है, उसमें आज अंतिम डे में इंडिया के लिए मेडल का बारिश देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी तक 15 सिंगल खिलाड़ी और 11 डबल्स जोड़ी फाइनल में क्वालिफाई कर चुके हैं। कल का अगर मैच का बात करें तो मेन सिंगल SL3 कैटेगरी में सेमीफाइनल 1 में प्रमोद भगत जो अपना ही उमेश विक्रम के खिलाफ पहला सेट हार जाने के बाद नेक्स्ट दोनों सेट में कांटे का टक्कर होने के बाद अल्टीमेटली 2-1 में ये मैच जीतते हुए प्रमोद भगत ने फाइनल में पहुंचा। वही दूसरे सेमीफाइनल में मनोज शर्कर अपने नीतीश कुमार को 2-1 में हराते हुए फाइनल में पहुंच गया है। अब ये दोनों का फाइनल मैच आज होने वाला है। फिर मेन सिंगल का SL4 कैटेगरी में भी दोनों फाइनलिस्ट अपना ही है। पहले सेमीफाइनल में सुकंत कदम जो फ्रांस का जी गैली को 21-11 और 21-19 में हराते हुए फाइनल में पहुंचा। वही दूसरे सेमीफाइनल में नीलेश बालू जो जर्मनी का टीम हेलर को 21-11 और 21-14 में हराते हुए फाइनल में पहुंच गया है। अब ये दोनों के बीच फाइनल आज होगा। फिर मेन सिंगल का SU5 कैटेगरी में भी दोनों फाइनलिस्ट अपने ही हैं। पहले सेमीफाइनल में चिराग बर्थू जो अपना ही रुथिका को 2-1 में हराते हुए फाइनल में पहुंचा। वही दूसरे सेमीफाइनल में हार्दिक मक्कर जो इंडिया का देवरती को 21-15 और 21-12 के साथ हराते हुए फाइनल में पहुंच गया है। अब ये दोनों के बीच का फाइनल आज होगा। फिर मेन सिंगल का WH1 कैटेगरी का सेमीफाइनल में प्रेम कुमार जो रसिया का कंस्टेंटाइन के खिलाफ 1-2 से हारते हुए टूर्नामेंट से बाहर हो गया है। मेन सिंगल WH2 कैटेगरी में भी दोनों फाइनलिस्ट इंडिया का ही है। पहले सेमीफाइनल में अबू हबीदा जो जर्मनी का रिक हेलेमन के खिलाफ 21-19, उसके बाद 7-21 और 21-15 2-1 से जीतते हुए फाइनल में पहुंचा। वही दूसरे सेमीफाइनल में संजीव जो ब्राजील का फ्रांसिस्को बारबोसा को आसानी से हराया 21-7 और 21-6 स्ट्रेट सेट में हराते हुए फाइनल में पहुंच गया है। अब ये दोनों का फाइनल आज होने वाला है। वोमेन सिंगल SL3 कैटेगरी का फाइनलिस्ट इंडिया का ही है दोनों। पहला सेमीफाइनल में पारुल परमार जो चिरंजीत कौर को 21-17 और 21-18 एक थ्रिलिंग मैच में जीत हासिल करते हुए फाइनल में पहुंची। दूसरे सेमीफाइनल में मनसी जोशी जो अपना ही मनदीप कर को 22-20 और 21-15 जबरदस्त सेमीफाइनल में जीत हासिल करते हुए मनसी भी फाइनल में पहुंची। अब ये दोनों के बीच के फाइनल आज होने वाला है। फिर वोमेन सिंगल का SL4 कैटेगरी में ज्योति जो जमिया का वियना के खिलाफ आसान सा जीत हासिल किया और 21-2 21-3 स्ट्रेट सेट में जीतते हुए फाइनल में पहुंच गई है। अब ये फाइनल आज होने वाला है। फिर वोमेन सिंगल का SU5 कैटेगरी में भी दो फाइनलिस्ट इंडिया का ही है। पहला सेमीफाइनल में पालक कोहली जो अपना ही आरती पतिल को आसानी से 2-0 में हराते हुए फाइनल में पहुंची। दूसरे सेमीफाइनल में संथिया जो इटली का रोसेदा मारी को एक लाजवाब सेमीफाइनल होते हुए 23-21 और 21-17 में जीत हासिल करते हुए फाइनल में पहुंची है। अब ये फाइनल आज होने वाला है। फिर वोमेन सिंगल का WH2 कैटेगरी का सेमीफाइनल में अम्मू मोहन जो घाना का अल्बेवेकिरी को आसान सा मैच में 21-6 दोनों सेट में 2-0 में हराते हुए फाइनल में पहुंची है। अब ये फाइनल आज होने वाला है। सिंगल के बाद अब डबल में भी इंडिया का जलवा चला। पहले मेंस डबल SL3 to SL4 कैटेगरी में भी दोनों फाइनलिस्ट इंडिया का ही है। पहले सेमीफाइनल में प्रमोद और मनोज का जोड़ी प्रेम कुमार और उमेश भगत का जोड़ी को 2-1 में हराते हुए फाइनल में पहुंचा। वही दूसरे सेमीफाइनल में अरवाज और दीप रंजन का जोड़ी जो सुकांत और नीतीश का जोड़ी को 2-1 में हराते हुए फाइनल में पहुंचा है। अब ये दोनों का बीच का फाइनल आज खेला जाएगा। फिर मेंस डबल का SU5 कैटेगरी में भी दोनों फाइनलिस्ट अपना ही है। पहले सेमीफाइनल में चिराग और राजकुमार का जोड़ी जो फ्रांस और कनाडा का जोड़ी को 2-0 में हराते हुए फाइनल में पहुंचा। वही दूसरे सेमीफाइनल में करण और रुथिका का जोड़ी जो अपना ही सुमित और हार्दिक का जोड़ी को एक जबरदस्त सेमीफाइनल में 2-1 में हराते हुए फाइनल में पहुंच गया है। अब ये दोनों का बीच का फाइनल आज होने वाला है। फिर मेंस डबल WH1 to WH2 कैटेगरी का सेमीफाइनल में प्रेम कुमार और अबू हबीदा का जोड़ी ब्राजील का जोड़ी को 21-19 और 21-6 स्ट्रेट सेट में हराते हुए फाइनल में पहुंच गया। अब ये फाइनल आज होगा। वोमेन्स डबल का SL3 to SU5 कैटेगरी में भी दोनों फाइनलिस्ट अपना ही है। पहले सेमीफाइनल में पालक कोहली और मनदीप कर का जोड़ी जो अपना ही मनसी जोशी और संध्या का जोड़ी को 21-14 21-18 में हराते हुए फाइनल में पहुंचे। वही दूसरे सेमीफाइनल में पारुल और वैशाली का जोड़ी जो चिरंजीत और ज्योति का जोड़ी को 21-19 21-15 में हराते हुए फाइनल में पहुंची है। अब ये दोनों का बीच का फाइनल आज होने वाला है। फिर मिक्स डबल SL3 to SU5 कैटेगरी में भी चारों सेमीफाइनलिस्ट अपना ही था। तो पहले सेमीफाइनल में प्रमोद भगत और पालक कोहली का जोड़ी जो राजकुमार और पारुल परमार का जोड़ी को एक बेहतरीन सेमीफाइनल में 2-1 में हराते हुए फाइनल में पहुंची। वही दूसरी सेमीफाइनल में ऋतिक और मनसी ज्योति का जोड़ी जो करण और अमिता का जोड़ी को दोनों सेट में 21-9 में हराते हुए फाइनल में पहुंचा है।
फिर मिक्स डबल का WH1 टू WH2 कैटेगरी का सेमीफाइनल में अबू हमीद और इजिप्ट का एस समी का जोड़ी जो नीरज और अकुसवा का जोड़ी को 21-6 21-8 में हराते हुए फाइनल में पहुंचा है। वही दूसरे सेमीफाइनल में शशांको और अम्मो महुदा का जोड़ी जमिया का जोड़ी को 21-4 और 21-9 में हराते हुए फाइनल में पहुंचा है। अब ये दोनों जोड़ी का फाइनल आज खेला जाएगा। और फिर सिंगल का SA6 कैटेगरी का ग्रुप स्टेज में धिंगराना जो 3 मैच पे 3 जीतते हुए फर्स्ट पोजीशन में और शिवराजन 3 में से 2 जीतते हुए सेकंड पोजीशन में है। तो एक ही ग्रुप है, इसका फाइनल का शेड्यूल नहीं दे रहा है, या तो ये दोनों ऐसे ही चैंपियन है या फिर इस दोनों के बीच में फाइनल मैच होने वाला है। वही सेम कहानी वुमेन्स डबल का WH1 टू WH2 कैटेगरी में है। इसमें अम्मू मोहन और एस समी का जोड़ी 3 में से 3 मैच जीतते हुए अभी टॉप पे है। फिर फाइनली डबल का SA6 एग्जीबिशन फाइनल में शिवराजन और फैकल का जोड़ी जो फाइनल में जीतते हुए गोल्ड मेडल के साथ कल खत्म किया है। तो आज लास्ट डे में सारे फाइनल खेला जाएगा और आज का सारे फाइनल का रिजल्ट के बाद मैं कल बताऊंगा कि कितना मेडल इंडिया जीता है।